Hello students, a very very good morning to all of you. Welcome to my channel. This is a very important class on Bertolt Brecht. So today we will talk about Bertolt Brecht's important plays and also his important concept of epic theater. Hello Deepa, good morning, welcome. But before starting, I want to give you a brief introduction about myself. My name is Prishti Mukherjee. I have qualified NTA UGC NET exam in English Literature 3 times and have also qualified West Bengal SET examination. I have 1 year of teaching experience. Moreover, I have also topped in NPTEL online course from IIT Madras 3 times. So that is all about myself. Hello Jyoti, Priyanka, Rashmi, good morning, welcome. So this is the link of my Telegram channel, so please join to get notifications of all important classes. I have also posted the link in the description box, so those of you who have not joined yet, please join. And don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel so that many more new learners can join. Hello Divya, good morning, welcome. So these are the timings of the classes: Monday to Friday 2 classes and Saturday Sunday 1 class. So don't forget to join me live, and please subscribe to the channel and also press the bell icon to get all notifications. Okay, so let's begin today's class. Aaj hamara topic hai Bertolt Brecht, the famous dramatist. So unke bare mein aaj hum baat karne ja rahe hain. To ye aapke European literature ke part banta hai आपके सिलेबस का. सो बर्टोल्ड ब्रेक्ट का जो टाइमलाइन है, दैट इज 1898 टू 1956. सो जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हो, प्लीज एक बार लाइक एंड शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट ज्वाइन कर सके. ओके, सो यस, बर्टोल्ड ब्रेक्ट का टाइमलाइन है 1898 से 1956 तक. यस दादा, गुड मॉर्निंग. सो टाइमलाइन है, सो लेट्स बिगिन विथ हिज बायोग्राफिकल डिटेल्स, देन वी विल मूव ऑन टू हिज इम्पॉर्टेंट वर्क्स. हेलो विकास, गुड मॉर्निंग, वेलकम. सो ही वॉज बॉर्न ऑन 10 फरवरी 1898 इन जर्मनी. ही वॉज अ जर्मन ड्रामेटिस्ट, बर्टोल्ट ब्रेक्ट. सो उनका जो पूरा नाम था वो था यूजीन बर्थोल्ड फ्रेडरिक ब्रेक्ट. हम शॉर्ट में बर्टोल्ट ब्रेक्ट कहते हैं, बट कंप्लीट नेम इज यूजीन बर्थोल्ड फ्रेडरिक ब्रेक्ट. Spellings are a bit complicated also because it's a German name. Okay, so he read German translation of Bible. उनके कई सारे plays में you can see the religious themes, or मतलब directly religious नहीं है but religion के touch है कुछ plays में. तो ये उनका जो result है, that is the result of his reading of German Bible, German translation of Bible. So Bertolt Brecht was a very revolutionary writer. He expelled from school for writing an essay against Horace's ideals of war. Horace's ideals of war क्या था, याद करो, मैंने आपको बताया था war poets की क्लास में. So जो विल्फ्रेड आवेन ने जो पोएम लिखा था, Dulce et decorum est pro patria mori, that was the ideal of Horace also. तो होरेस ने क्या कहा था कि it is sweet and glorious to die for your country. सो कंट्री के लिए सेक्रीफाइस करना, दैट इज वेरी वेरी थिंग ऑफ, दैट इज वेरी वेरी प्राउड मोमेंट फॉर एनी काइंड, फॉर एनी सोल्जर. तो इसलिए जो भी ये जो पेट्रियोटिज्म का जो थीम था, जिसको विल्फ्रेड आवेन ने सैटराइज किया कि देयर इज नथिंग ग्लोरियस अबाउट वॉर, सो ये होरेस के पोएम से वो टाइटल लिया गया था, डल्स एट डेकोरम इज प्रो पैट्रिया मोरी. डल्स एट डेकोरम इज प्रो पैट्रिया मोरी, तो इसका मीनिंग ये है कि इट इज स्वीट एंड ग्लोरियस टू डाई फॉर योर कंट्री. तो ये जो उनके आइडियल था, ये जो उनके आइडियलिज्म था रिलेटेड टू वॉर एंड रिलेटेड टू पैट्रियोटिज्म, तो इनको विल्फ्रेड आवेन ने सैटराइज किया था. इन द सेम वे बर्टोल्ट ब्रेक्ट इज ऑल्सो टॉकिंग अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर आइडियल, यू नो, वॉर इज नॉट जस्ट लाइक सेक्रीफाइसिंग योर लाइफ इन द नेम ऑफ पेट्रियोटिज्म, बट इट इज अ श्रूडली पॉलिटिकल encouragement, and it is done through political encouragement, and some war mongers are responsible for that, who are just washing the brains of young soldiers and they are compelled to sacrifice their lives. Yes Shubhriyo, good morning, welcome. So ye baat thi. So Horace, wo Wilfred Owen ne bhi satirize kiya, Bertolt Brecht ne bhi ek essay likha tha jiske liye unko school se bahar nikal diya tha, because it's a very revolutionary thing. Aap classical writer ki against mein ja rahe ho,
होरेस, लॉन्जाइनस, एरिस्टोटल, प्लेटो, ऑल ऑफ दीज राइटर्स हम बोलते हैं इनको क्लासिकल राइटर्स। तो क्लासिकल राइटर्स जिनको फॉलो करने की बात कहा जा रहा है इन ऑगस्टन एज, जो पोप कह रहे हैं, तो उसी को आप कह रहे हो कि आप उसके अगेंस्ट में जा रहे हो। सो हाउ कैन यू से दैट? यस शुप्रियो, दिस इज द फर्स्ट स्लाइड, स्लाइड हाँ यही फर्स्ट स्लाइड है बायोग्राफी का। सो ही स्टडीड एट म्यूनिक यूनिवर्सिटी, जर्मनी में ही उन्होंने पढ़ाई की, सॉरी इट इज इन इटली, म्यूनिक यूनिवर्सिटी, स्टडीड एट म्यूनिक यूनिवर्सिटी, एक्सपेरिमेंटेड विथ होमोसेक्सुअलिटी एंड ही एडिटेड द मैगजीन कॉल्ड हार्वेस्ट। तो ये याद रखना, उन्होंने एक मैगजीन को एडिट किया था, दैट इज हार्वेस्ट। He served at military hospital and he developed the concept of epic theater. तो ये क्या है हम अभी बात करने जा रहे हैं, epic theater, and उसके साथ और एक चीज attached है, that is the concept of alienation effect. Alienation effect. Yes, Purva, good morning, welcome. तो ये दोनों चीज क्या है आज हम बात करने जा रहे हैं। This is all about his biographical details, जो आपके लिए important है मैंने बता दिया, आप in detail biography पढ़ सकते हो। So these are the things. Now we directly move on to Bertolt Brecht's concept of epic theater and alienation effect. इनके बारे में उन्होंने क्या बताई थी? So what is this thing? दोनों concept एक साथ related है. First of all, we will talk about epic theater. तो ये जो concept था Bertolt Brecht का epic theater, this particular term, epic theater, this particular term was coined by Erwin Piscator. हेलो रूपाली, गुड मॉर्निंग, वेलकम। ये जो टर्म कॉइन किया था, ये कॉइन किया था अरविन पिस्कैटोर ने, तो बर्टोल्ट ब्रेक्ट का कॉइनेज नहीं था। द टर्म वाज कॉइन्ड बाय अरविन पिस्कैटोर एंड इट इमर्ज्ड एज अ रिएक्शन टू रिचर्ड वागनर्स आइडिया ऑफ टोटल आर्ट वर्क। ये जो उनके आइडियाज थे इनके अगेंस्ट में, एज अ रिएक्शन टू दैट आइडिया, दिस आइडिया ऑफ एपिक थिएटर डेवलप्ड। तो टर्म कॉइन किया था अरविन पिस्कैटोर ने, बट इस कॉन्सेप्ट को इलैबोरेट किया इन द फील्ड ऑफ थिएटर, दैट इज बर्टोल्ट ब्रेक्ट। ठीक है, तो आप कंफ्यूज मत होना, टर्म के साथ बर्टोल्ट ब्रेक्ट एसोसिएटेड नहीं है, इट इज फ्रॉम अरविन पिस्कैटोर। एंड सुप्रियो, फर्स्ट स्लाइड वो बर्टोल्ट ब्रेक्ट का नाम वाला था, तो बेसिकली जहां से आप सुन रहे हो वहां से ही है। सो दिस इज द बायोग्राफिकल डिटेल से ही बेसिकली फर्स्ट स्लाइड। So Richard Wagner's idea of total artwork, the features are discussed by Brecht in a short organum for the theater. तो ये Brecht का एक work है, इसे है जिन जहां पर उन्होंने ये concept दिया था। Hello Jashoda, good morning, welcome. तो concept क्या था epic theater का, हम discuss करने जा रहे हैं। So these two things remember, ये दोनों सबसे important है, this is not so important but आप याद रख सकते हो। सो अरविन पिस्कैटोर का क्वाइनेज था ये टर्म एंड द फीचर्स और द एक्चुअल कॉन्सेप्ट ऑफ एपिक थिएटर इज डिस्कस्ड इन सॉरी इज डिस्कस्ड बाय ब्रेक्ट इन दिस वर्क अ शॉर्ट ऑर्गेनम फॉर द थिएटर। यस, वी इफेक्ट कहा जाता है, दैट इज एलियनेशन इफेक्ट। सबसे पहले हम एपिक थिएटर की बात कर लेते हैं। ओके, सो एपिक थिएटर ऑल्सो नोन एज डायलेक्टिकल थिएटर, इसको डायलेक्टिकल थिएटर भी कहा जाता है, कई सारे नेम्स हैं। तो क्या मतलब है इसका, इट एम्फसाइजेस द ऑडियंसेस पर्सपेक्टिव एंड रिएक्शन टू द प्ले। तो जब भी एक प्ले स्टेज में परफॉर्म हो रहा है तो इसको किसके ऊपर फोकस ज्यादा है, नॉट ऑन एक्टर्स, नॉट ऑन प्रोड्यूसर्स, नॉट ऑन डायरेक्टर्स, बट हाउ द ऑडियंस आर रिसीविंग द थिंग। लाइक रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी में हमने जो बात की कि मेन फोकस है रीडर के ऊपर, वो जिस तरीके से एक टेक्स्ट को ले रहा है अपने अंदर, उसको परसीव कर रहा है, उसको क्या हो सकता, उसको उसके साथ अपने आप को इंटीग्रेट कर रहा है, दैट इज द मेन पॉइंट, दैट इज द मेन फोकस, एंड उसके अकॉर्डिंग एक टेक्स्ट का नेचर बदल जाते हैं। तो ये पर्पस था। सिमिलरली यहां पर भी बात वही सेम है, वहां पर रीडर की बात हो रही थी, यहां पर ऑडियंस की बात हो रहा है, बिकॉज इट इज थिएटर। तो एक ड्रामा जब परफॉर्म हो रहा है स्टेज में, एक थिएटर जब परफॉर्म हो रहा है, तो मेन फोकस किसके ऊपर रहना चाहिए, ऑडियंसेस पर्सपेक्टिव एंड रिएक्शन, ऑडियंस का जो रिसेप्शन है वो किस टाइप का है, और डिटेल में देख लेते हैं क्या है। नाउ बर्टोल्ट ब्रेक्ट टॉक्ड अबाउट प्लैकार्ड टेक्निक। प्लैकार्ड टेक्निक तो उन्होंने यूज किया, इट इज यूज टू टेल द समरी बिफोर द कंप्लीशन ऑफ द प्ले। आप कहोगे कि ये क्या चीज है, अगर प्ले स्टार्ट होने से पहले ही हमको बता दिया जाए कि दिस आर द इंसिडेंट्स, एंड में ये होने वाला है, तो क्यों लोग बैठे रहेंगे प्ले को देखने के लिए।
बर्ट और ब्रेक्ट का ये मानना था कि प्लैकार्ड टेक्निक, मतलब आप याद करो, आपने अगर थिएटर देखा है तो देखा भी होगा कि कोरस आते हैं, राइट? तो कोरस कभी कभी वो वर्बली कुछ कहता है, कुछ सॉन्ग्स के थ्रू कुछ कहता है, वो प्रोलॉग डिलीवर करता है, या फिर वो क्या करता है, वो कोई प्लैकार्ड लेकर के आते हैं आपको बताने के लिए कि चलो ये एक फर्स्ट सीन का ये मतलब है, सेकंड सीन का ये मतलब है. सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लैकार्ड्स, जैसे रैली होता है प्लैकार्ड लेकर के, वैसे ही. सो दैट प्लैकार्ड टेक्निक मस्ट बी यूज्ड. नाउ दिस इज वेरी ऑड अपेरेंटली, कि ये कैसा चीज है कि सपोज आप एक फिल्म देखने गए हो, तो जब भी आप गेट में एंटर कर रहे हो, आपको कोई बता रहा है कि हाँ आप जो फिल्म देखने जा रहे हो उसमें ये चीज होने वाला है, एंड में ऐसा एक क्लाइमेक्स आने वाला है, एंड फाइनली द फिल्म विल एंड. तो क्या वाकई आप एंटर करके देखोगे, क्योंकि जो सस्पेंस था वही तो चला गया. बट बर्ट और ब्रेक्ट का मानना यह था कि इफ ऑडियंस आर टू मच एंगेज्ड इन दैट सस्पेंस और इन दैट काइंड ऑफ इमोशन, कि बहुत एक्साइटमेंट हो रहा है, सपोज कोई टेंशन वाला सीन चल रहा है, तो ऑडियंस के दिमाग में भी एक टाइप का टेंशन काम कर रहा है, एंड एट द एंड क्लाइमैक्स में क्या होगा, अगर हीरो का डेथ हो जाते हैं सो ऑडियंस विल फील बैड. तो इस टाइप का जो सिचुएशन है, इससे क्या होता है कि ज्यादा से ज्यादा वो इमोशनली अटैच्ड हो रहा है प्ले के साथ, बट इट विल नॉट हेल्प देम टू एनालाइज समथिंग रैशनली. देखो, रैशनलिटी एंड इमोशनलिटी दोनों चीज आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी है, राइट? तो जहां पर बहुत ज्यादा अगर आपके इमोशन है तो आप रैशनली चीज को जज नहीं कर पाओगे. बर्ट और ब्रेक्ट का ये मानना था कि ट्रू ऑडियंस इज दैट और हु जिन्होंने जो क्या कर सकता है, हु कैन एनालाइज द प्ले. सिर्फ ये नहीं है कि जो भी आपने देखा आपने बता दिया कि चलो बहुत अच्छा है, आपने एक प्ले देखा आपने बताया बहुत अच्छा है, आपने दूसरे चीज देखा आपने बताया हाँ ये भी बहुत अच्छा है. सो दिस इज अ वेरी जनरलाइज्ड इंटरप्रिटेशन. बट और ब्रेक्ट इज सेइंग कि ऑडियंस को ऐसा नहीं होना है. ऑडियंस जब चीज को रिसीव कर रहा है, जब चीज को वो परसीव कर रहा है, तो उसको बहुत ही ऑब्जेक्टिवली देखना है. जो मैंने रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी में भी बताया कि ऐसा नहीं है कि दिस पर्टिकुलर राइटर का मैं बहुत बड़ा फैन हूं इसलिए वो जो भी चीज लिख रहा है मुझे लग रहा है कि ही इज द बेस्ट. नाउ दिस इज अ बायस्ड काइंड ऑफ थिंग. तो जब इमोशन की बात आ जाते हैं तब ऑटोमेटिकली बायसनेस भी आ जाते हैं. सो बट और ब्रेक्ट इज नॉट इन सपोर्ट ऑफ दैट, ठीक है? इसलिए उन्होंने क्या बताया, मिनिमम सेट फर्नीचर इज यूज्ड. प्ले का जो सेटिंग होगा स्टेज के ऊपर वो बहुत ही मिनिमल सेटिंग होगा. जैसे हमने एब्सर्ड प्ले में देखा कि सेटिंग बड़ा मिनिमल है, अ ट्री इवनिंग टाइम अंडर द ट्री टू पर्सन्स आर सिटिंग, दिस टाइप ऑफ सेटिंग. मतलब ज्यादा से ज्यादा जो देखो हमने जीबी शॉ के प्ले में देखा कि कितना लंबा स्टेज डायरेक्शन है. अगर आप आम संधा मैन को ही देखो तो देखो कितना, मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉप्स. यहाँ पर रायना की घर है, यहाँ पर उसके डाइनिंग हॉल है, यहाँ से ब्लंटली एंटर हो रहा है, तो कई सारे कैरेक्टर्स एक साथ स्टेज में है, एंड ऑल्सो डिफरेंट प्रॉप्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ थिंग्स. लुक बैक इन एंगर को अगर देखो बाय जॉन ऑसबोर्न, वहां पर भी सेम है, बड़ा लंबा स्टेज डायरेक्शन सबसे पहले दिया है. बट और ब्रेक्ट इज नॉट इन फेवर ऑफ दैट. ब्रेक्ट इज टॉकिंग कि मिनिमम सेट फर्नीचर लगेगा. क्यों लगेगा? क्योंकि अगर ज्यादा से ज्यादा चीज स्टेज के ऊपर आप लगा दोगे तो उसके ऊपर अटेंशन ज्यादा जाएगा कि उस कोने में उस कैरेक्टर क्या कर रहे हैं, वो कौन से घर में है. यहाँ पर सपोज एक मैदान की सेटिंग है, एक मतलब प्ले ग्राउंड की सेटिंग है, ठीक है? तो उस प्लेग्राउंड में क्या हो रहा है, तो ऑडियंस का जो अटेंशन है वो डाइवर्ट हो जाएगा, वो एक बार इधर देखेगा उधर देखेगा, तो मेन जो प्ले का एसेंस है वो नहीं ले पाए. नाउ इट इज यूज्ड टू टेल ऑडियंस नॉट टू इमिटेट लाइव शोन इन द प्ले. मतलब ड्रामा इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ रियलिटी बट ड्रामा इज नॉट द रियलिटी, ठीक है? जब भी आप रियलिटी को रिप्रेजेंट करते हो उसमें आप कुछ कुछ फैंटास्टिक चीजें जरूर डालते हो. तो आपने फिल्म में देखा होगा जो डिस्क्लेमर आता है उसमें क्या लिखा होता है, जो मतलब रियल इंसिडेंट के ऊपर बेस्ड है, वो क्या लिखा होता है कि दिस फिल्म इज बेस्ड ऑन दिस पर्टिकुलर हिस्टोरिकल इंसिडेंट बट इट ऑल्सो इंक्लूड सम काइंड ऑफ फैंटेसी, राइट? जो भी आप हिस्टोरिकल फिल्म देखते हो तो उसमें यह लिखा होता है कि ये इंसिडेंट के ऊपर बेस्ड है, दैट इज ट्रू, बट जो हम दिखा रहे हैं उसमें कुछ फिक्शनल एलिमेंट हो सकता है, दैट इज नॉट एग्जैक्टली हिस्ट्री. सो इन द सेम वे जब कोई प्ले हो रहा है, कोई ड्रामा हो रहा है, सपोज पार्टीशन के टाइम के ऊपर कोई ड्रामा हो रहा है या फिर वर्ल्ड वॉर के टाइम के ऊपर कोई ड्रामा हो रहा है, सो हम डायरेक्टली रियलिटी को नहीं प्रेजेंट कर रहे, रियलिटी को और ड्रामाटाइज करके प्रेजेंट कर रहे हैं. हाँ, बट इंसिडेंट रियल है. पार्टीशन इज अ रियल इंसिडेंट, वो सच में हुआ था, हम सब जानते हैं. इंडिपेंडेंस मूवमेंट, इट इज अ रियल इंसिडेंट. तो वही बात बर्ट और ब्रेक्ट कर रहा है कि ऑडियंस मस्ट नॉट इमिटेट लाइव शोन इन द प्ले. प्ले में जो दिखा रहा है वही सही है, उनके साथ बहुत अटैच्ड हो जाना,
कि मतलब क्या हो रहा है, इस टाइप का जो फीलिंग है। सपोज हीरो का डेथ हो गया तो आपने भी घर में 2-3 दिन खाना बंद कर दिया, ऐसा ऐसा जो सिचुएशन है ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो ये बर्टोल्ड ब्रेक्ट का कहना था। तो इसके साथ ही क्लोजली एसोसिएटेड है जो प्रियंका अभी बात कर रहे थे कि वी इफेक्ट और एलियनेशन इफेक्ट। तो ये कॉन्सेप्ट उन्होंने बताया इन हिज एसे एलियनेशन इफेक्ट इन चाइनीज एक्टिंग, दिस इज द नेम ऑफ द वर्क, पब्लिश इन 1936। यस, जिमी पोर्टर इज द हीरो ऑफ लुक बैक इन एंगर। इसका एक जर्मन टर्म था, बड़ा खतरनाक टर्म है, वारफ्रेम डंक्स इफेक्ट। दिस वॉज द जर्मन टर्म जिसको इंग्लिश ट्रांसलेशन में कहा जाता है एलियनेशन इफेक्ट। ये जो लंबा नाम है वारफ्रेम ड्रंक्स इफेक्ट, इसको ही शॉर्टन करके कहा जाता है वी इफेक्ट। तो आप याद रखना जर्मन टर्म भी थोड़ा सा, मतलब स्पेलिंग बड़ा खतरनाक है, वारफ्रेम डंक्स इफेक्ट, ठीक है। तो ये बात क्या है, मैंने जो पिछले आपको बताई है पिछले स्लाइड में, वही उसके कॉन्टिन्यूएशन में ही चल रहा है। सो बटोर ब्रेक्ट इज सेइंग कि एक्टर्स शुड परफॉर्म इन सच अ वे दैट द ऑडियंस शुड नॉट आइडेंटिफाई देमसेल्व्स इमोशनली विद द कैरेक्टर्स। कि आपको इमोशनली अटैच नहीं होना है, एक्टर्स को भी ये ध्यान रखना है कि जब भी आप स्टेज में कोई भी आपके रोल हो, हीरो हो, विलेन हो, माइनर कैरेक्टर हो, जो भी हो, जब भी आप परफॉर्म कर रहे हो, तो एक्टर्स को भी ये ध्यान में रखना है कि वी शुड नॉट एंगेज द ऑडियंस इमोशनली टू मच। ऑडियंस ऐसे तरीके से दिखे ताकि उसका इमोशन कम जागरूक हो रादर देन रैशनलिटी, ठीक है। दैट इज वाई एलियनेशन और एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट भी इनको कहा जाता है, एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट। सो एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट मतलब आप एस्ट्रेंज कर रहे हो, आप एलियनेट कर रहे हो। इससे किसको एलियनेट कर रहे हो, जो एक्टर्स है, जो प्ले का जो सिनेरियो है, जो ऑन स्टेज हो रहा है, उससे आप अपने आप को एलियनेट कर रहे हो। कैसे एलियनेट कर रहे हो, नॉट फिजिकली, इट इज टॉकिंग अबाउट मेंटल एलियनेशन। तो एलियनेट तो आप कर रहे हो, और कैसे आप एलियनेट कर रहे हो, इमोशनली एलियनेट कर रहे हो, बट रैशनली आपको एंगेज रहना है, ठीक है। तो सब अगर सोचो कि जो मतलब फिल्म का क्रिटिसाइज करते हैं, कुछ पर्सन होता है जो फिल्म क्रिटिक होते हैं, या फिर सपोज कोई बुक रिव्यू होता है, तो उनको ये चीज बहुत ध्यान में रखना है कि उनको भी ऑब्जेक्टिवली चीज को देखना है, ठीक है, एलियनेटेड होकर देखना है। ऐसा नहीं कि इस राइटर का जो पिछले वाला नॉवेल था वो सुपर हिट था, इसका मतलब ये नॉवेल भी सुपर हिट होगा, ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो अगर आपको इस राइटर के ऊपर एक बायसनेस तैयार हो जाएगा, तो यू कैनॉट गिव एन ऑथेंटिक बुक रिव्यू। तो ऑडियंस को एक ऑथेंटिक रिव्यूअर बनना है अकॉर्डिंग टू ब्रेक्ट। आप बस आए, एंजॉय किया, चला गया, हाँ बहुत अच्छा लगा, उस कैरेक्टर ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया, दिस इज नॉट एक्सपेक्टेड। आपको कुछ फीडबैक देना है, वो फीडबैक क्या रहेगा, आपका रैशनल एनालिसिस, दैट शुड नॉट बी बायस्ड, दैट शुड नॉट बी एसोसिएटेड विथ एनी इमोशन, ठीक है। यस, एलियनेशन इफेक्ट इज एस्ट्रेंज, हाँ यस शुक्रियो, इट इज अ कनेक्टिंग थिंग। एलियनेशन इफेक्ट को ही हम कहते हैं एस्ट्रेंजमेंट और वी इफेक्ट, ठीक है। वी इफेक्ट टर्म आया है, ये जो जर्मन वाला टर्म है, यहाँ से वारफ्रेम डंक्स इफेक्ट को हम शॉर्ट में कहते हैं वी इफेक्ट, ठीक है। तो एपिक थिएटर एंड एलियनेशन इफेक्ट दोनों चीज को हम एक साथ ही ऑलमोस्ट कहते हैं, क्योंकि दोनों चीज रिलेटेड है। सो दिस इज ऑल अबाउट ब्रेक्ट्स कॉन्सेप्ट, जो उनका एक ही सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, ये आपके लिटररी टर्म्स का भी पार्ट बन सकता है। दिस इज एक्चुअली एपिक थिएटर, तो दैट इज एपिक थिएटर। कि आप मतलब देखो, ब्रेक्ट ने जो सोचा है बड़ा रेवोल्यूशनरी है, राइट, एंड इट इज क्लोजली एसोसिएटेड विथ, आप अगर कहो कंपेयर कर सकते हो आप रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी के साथ, मैंने आपको पढ़ाया था रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी। ओके, सो अब हम बारी आते हैं ब्रेक्ट की प्लेस का। तो 5-6 उनकी इंपॉर्टेंट प्लेस है, ज्यादा नहीं है, उनको हम शॉर्ट में देख लेते हैं कि क्या क्या चीज है। फर्स्ट प्ले इज बाल, पब्लिश्ड इन 1923। बाल पब्लिश्ड इन 1923। सो व्हाट इज बाल, बाल इज ब्रेक्ट्स फर्स्ट प्रोमिनेंट प्ले। इट इज रिटन एज अ रिस्पॉन्स टू द लोनर, द लोनर प्ले का नाम है, ये इटैलिक्स में होगा, सॉरी। तो लोनर प्ले का नाम है, ये प्ले किसने लिखा था, रिटन बाय हैंस जोस्ट, ही इज आल्सो जर्मन राइटर, जर्मन प्ले राइट। तो उनका ये प्ले था द लोनर, इट इज रिटन एज अ रिस्पॉन्स टू दैट, सो दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग। नाउ ये बाल है कौन, बाल इज अ ड्रंकन एंटी हीरो एंड अ पोएट। देखो ब्रेक्ट के प्लेस का जो हीरो है ना, वो कॉन्वेंशनली जिसको हम हीरो मानते हैं वो नहीं है, इट इज अ टिपिकल ऑड कैरेक्टर इन दैट सेंस, ठीक है। Alienation effect to familiar things presented in unfamiliar way. This is Shupriyo, this term is associated with defamiliarization. वो एक दूसरा चीज है, ठीक है। Defamiliarization उतना मतलब
सिमिलर नहीं है एलियनेशन इफेक्ट के साथ. डीफेमिलियराइजेशन इट इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ फॉर्मलिज्म जो विक्टर स्क्लॉव्स्की ने कहा था कि टू प्रेजेंट फेमिलियर थिंग इन आर अनफेमिलियर वे एंड ही इज टॉकिंग अबाउट मेनली पोएट्री. कि पोएट्री में क्या होता है कि पोएट जो चीज देखता है वो मतलब हम नॉर्मली जिस तरीके से वो परसीव करते हैं पोएट का परसीवेंस अलग होता है. हम जिस तरीके से देखेंगे डैफोडिल को वर्ड्सवर्थ उस तरीके से नहीं देखा. वर्ड्सवर्थ ने उसी चीज को प्रेजेंट किया बट उन्होंने ऐसे प्रेजेंट किया हमको लग रहा है कि इट इज एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी थिंग बट इट इज वेरी सिंपल थिंग दैट इज डीफेमिलियराइजेशन. बट यहाँ पर बात हो रहा है कि ऑडियंस को कॉन्शियसली एलियनेट करना है, उसको इमोशनली अटैच नहीं होना है. इट इज एसोसिएटेड विद थिएटर मेनली. ठीक है, तो एग्जैक्टली सेम नहीं है. हाँ, उसको भी हम कह सकते हैं एस्ट्रेंजमेंट, उसका भी एक अलग सा टर्म था. बट एलियनेशन इफेक्ट और एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट ये थोड़ा सा अलग चीज है. ठीक है, तो डीफेमिलियराइजेशन, हाँ आपने जो बताया दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट डेफिनेशन ऑफ डीफेमिलियराइजेशन, टू प्रेजेंट फेमिलियर थिंग्स इन एन अनफेमिलियर वे. बट दिस इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम एलियनेशन इफेक्ट. ठीक है, आप कंफ्यूज मत हो ना, दोनों टर्म रिलेटेड नहीं है, वो थियोरीज के पार्ट बन जाते हैं एंड ये बटलब्रेट के अपना कॉन्सेप्ट है. ठीक है, ओके, कमिंग बैक टू द प्ले. सो बाल इज अ ड्रंकन एंटी हीरो, अ पोएट. वो एंटी हीरो भी है, वो एक पोएट भी है. सो ही इज एक्सट्रीमली सेंसुअस एंड अ वुमेनाइजर. देखो, प्ले का हीरो जो है उनके अंदर कई सारे नेगेटिविटी है, राइट? सो ब्रेट इज राइटिंग दिस काइंड ऑफ प्लेस. ही इज एक्सट्रीमली सेंसुअस एंड अ वुमेनाइजर, डील्स विद द सफरिंग कॉज्ड बाय अनकंट्रोल्ड सेक्सुअल पैशन. तो इसके ऊपर ही ये पूरा का पूरा प्ले है. बाल इज द नेम ऑफ द हीरो एंड बाल किस तरीके से अपना मतलब उसके लाइफ में कैसे सफरिंग आ रहे हैं ड्यू टू हिज अनकंट्रोलेबल पैशन, अनकंट्रोलेबल सेंसुअसनेस एंड हाउ ही सफर्ड आफ्टर बिकमिंग अ वुमेनाइजर. तो ये बेसिकली प्ले है बाल. दिस इज नॉट सो इम्पोर्टेंट बट उनके फर्स्ट प्ले है इसलिए आपको नेम याद रखना जरूरी है. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट वर्क. नेक्स्ट वर्क उनका है इन द जंगल ऑफ सिटीज, पब्लिश्ड इन 1923. इन द जंगल ऑफ सिटीज, तो इसके अंदर क्या है, इन द जंगल ऑफ सिटीज, इसका ओरिजिनल टाइटल था इन द जंगल, सब टाइटल था स्ट्रगल बिटवीन टू मेन इन द ग्रेट सिटी ऑफ चिकागो. दिस इज द सब टाइटल. तो देखो, आपको सब टाइटल से ही पता चल रहा है. एंटी हीरो, यस एंटी हीरो, यस वीरेंद्र, गुड मॉर्निंग, वेलकम. तो सब टाइटल उसका जो है, सब टाइटल से देखो आपको पता चल रहा है कि चिकागो की बात हो रहा है एज अ सेटिंग. स्ट्रगल बिटवीन टू मेन इन द ग्रेट सिटी ऑफ चिकागो. अब प्रोलॉग का ये लाइन था, प्रोलॉग में उन्होंने बताया बर्टोल्ड ब्रेक्ट ने. तो इससे आपका क्वेश्चन भी आपका आ सकता है कि विच प्ले ओपन्स विद दिस पर्टिकुलर प्रोलॉग. सपोज यहां से आपको दो तीन लाइन दिया जाए, तो देखो उन्होंने सेटिंग बता दिया. यू आर इन चिकागो 1912. यहां पर वो ऑडियंस को और रीडर को कह रहा है, You are in Chicago in 1912. That is the setting of the play. You are about to witness an inexplicable wrestling match between two men and observe the downfall of a family. So this is the main point कि आपको क्या देखने को मिलेगा. आपको देखने को मिलेगा एक wrestling match, not a directly wrestling match, but it is a metaphorically wrestling match. एक type of मतलब लड़ाई. ठीक है, not directly wrestling, but metaphorically. इनवर्डली, इनवर्ड रेसलिंग. ठीक है, सो ये आपको देखने को मिलेगा बिटवीन टू मैन एंड ऑब्जर्व द डाउनफॉल ऑफ अ फैमिली. तो ब्रेक ने बता ही दिया कि यही मेन प्ले का सब्जेक्ट है. तो हम बहुत शॉर्ट में देख लेते हैं क्या था प्लॉट लाइन. स्लिंक इज द नेम ऑफ अ मर्चेंट. ब्रेक्ट की प्लेस का कैरेक्टर्स का नाम आपको बड़ा अजीब लगेगा क्योंकि ये जर्मन नेम्स है एंड स्पेलिंग भी बड़ा डिफिकल्ट है. सो स्लिंक इज अ मर्चेंट एंड बारगा इज अ बुक क्लर्क. इन दोनों के बीच में एक इनवर्ड रेसलिंग चल रहा है, मतलब एक इनवर्ड कंपटीशन, नॉट डायरेक्टली रेसलिंग बट इट इज मेटाफोरिकल. तो दोनों कैरेक्टर है स्लिंक एंड गारगा. नाउ क्यों कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, क्योंकि स्लिंक वांट्स टू बाय अ बुक रिव्यू फ्रॉम गारगा बट ही रिफ्यूजेस टू सेल. स्लिंक वो एक मर्चेंट है तो वो एक बुक रिव्यू लेने की कोशिश कर रहे थे उसके दुकान से, गारगा की दुकान से, बट गारगा डजंट अलाउ दैट. गारगा रिफ्यूजेस टू सेल दैट रिव्यू, मतलब उसके कॉपीराइट वो सेल करने के लिए राजी नहीं थे. नाउ दिस इज द कॉज ऑफ द इनवर्ड कॉन्फ्लिक्ट. गारगा सिस्टर मेरी फॉल्स इन लव विद स्लिंक. कैसे डाउनफॉल हो रहा है फैमिली को देखो. गारगा फाइनली मैरिज हिज एक्स गर्लफ्रेंड जेन. उसके बाद क्या हो रहा है,
मेरी एंड जेन फाइनली बिकम प्रोस्टिट्यूट. तो इन दोनों का जो मैरिटल लाइफ है दोनों ही डिजास्ट्रस बन रहे हैं एंड दोनों को ही प्रोस्टिट्यूट बनना पड़ रहा है. एंड फाइनली दारगा एलोन रिटर्न्स टू न्यूयॉर्क. तो वो जिस काम के लिए वो जिस जॉब के लिए आए थे जर्मनी सॉरी चिकागो में बुक क्लर्क की जॉब के लिए उसको जॉब को छोड़ना पड़ रहा है एंड ही फाइनली रिटर्न्स टू न्यूयॉर्क अलोन. सो दिस इज बेसिकली द प्लॉट. तो प्लॉट इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बस आप मेन दोनों कैरेक्टर्स का नाम याद रखना स्लिंक एंड कारगा. ठीक है, ये क्वेश्चन में आ सकता है कि विच आर द टू कैरेक्टर्स जिसके बिटवीन में उन्होंने कहा कि रेसलिंग मैच होने जा रहे हैं. सो इट इज स्लिंक एंड कारगा. ओके, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट वर्क. नेक्स्ट वर्क जो है दैट इज थ्री पेनी ऑपेरा. हाँ, यहाँ से आपका क्वेश्चन बनता है. पब्लिश्ड इन 1928, इट इज अ वेरी फेमस वर्क. आपको नाम से ही पता चल रहा है इट इज एन एडाप्टेशन ऑफ जॉन गेज वर्क द बेगर्स ऑपेरा. थ्री पेनी ऑपेरा टाइटल भी वहां से ही लिया गया है. सो बेगर्स ऑपेरा का एक ड्रामा एडाप्टेशन है. ठीक है, ड्रामा एडाप्टेशन है बाई बर्टोल्ड ब्रेक्ट. And this play was set to music by Kurt Weill. Kurt Weill play का music director था. तो ये बहुत बार question में आया है कि Macheath character कौन से play में है. Macheath और Magwitch, आप confuse मत हो जाना, बहुत ही पास पास name. Magwitch हमने देखा वो तो Dickens की novel की part है, Great Expectation. But Macheath is a character in this play, Bertolt Brecht. So Macheath is the anti-hero. Again देखो बार बार मैंने आपको जो बताया कि ब्रेक्ट के प्लेस का जो हीरो है जो प्रोटैगनिस्ट है वो बड़ा अजीब टाइप का है. या तो वो मतलब एंटी हीरो हो सकता है या फिर वो एक मतलब पिकारिस्क नॉवेल की तरह एक रोग हो सकता है. ठीक है, यस, बेगर्स ऑपेरा बाय जॉन गे. सो Macheath इज द एंटी हीरो हु मैरीज द कैरेक्टर कॉल्ड पॉली पीचम. ये भी आपका एक बार पीवाईक्यू में आया था कि पॉली पीचम कैरेक्टर कौन से प्ले में आते हैं. सो इट इज इन थ्री पेनी ऑपेरा. Now his father is sheerly displeased with that particular marriage and decides to hang Macheath. Macheath ko wo hang karne ki acha. Nazreen is saying previous slide. Okay, this is the previous slide. Nazreen, aap kaun se slide bata rahe ho? Matlab ye wala ya fir isse bhi pehle? हाँ, सो जो मैं बता रही थी कि Macheath इज द नेम ऑफ द कैरेक्टर जो कि एक एंटी हीरो पर्सन है. सो Macheath ने क्या किया, Macheath को ही मैरिज द कैरेक्टर कॉल्ड पॉली पीचम बट हिज फादर इज अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर मैरिज एंड एज अ पनिशमेंट ही डिसाइड्स टू हैंग हिज ओन सन बट Macheath फाइनली एस्केप्स. तो ये जो फनी टाइप का प्लॉट लाइन है तो आधा फनी आधा ट्रेजेडी आप कह सकते हो. सो दिस इज अ पार्ट ऑफ थ्री पेनी ऑपेरा और जिसका इन्फ्लुएंस था बेगर्स ऑपेरा. यस यस यस, कोरप्टेड कोरप्ट जेलर Lockheed. यस, ऑपेरा का पीरियड. अच्छा, ऑपेरा का पीरियड था 1928. थ्री पेनी ऑपेरा पब्लिश्ड इन 1928. यस यस, कई सारे कैरेक्टर्स हैं तो इसका डिटेल समरी आप पढ़ सकते हो बिकॉज दिस इज इम्पोर्टेंट प्ले. एंड फाइनली क्या हो रहा है, जब Macheath तो बच रहा है एंड क्वीन गिव्स हिम बैरन एज अ टाइटल. उनको बैरन टाइटल दे रहा है. ठीक है, मतलब उनके नाम के आगे एक जुड़ जा रहे हैं बैरन Macheath. सो एक टाइप का एंटी हीरो क्रिमिनल पर्सन जिसको फाइनली बहुत बड़ा सम्मान मिल रहा है फ्रॉम क्वीन. सो दिस इज द कॉमिक थिंग. ठीक है, तो ये बेसिकली बात है. ओके, चलो आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट प्ले है जो ब्रेक्ट का सबसे फेमस प्ले है दैट इज मदर करेज एंड हर चिल्ड्रेन पब्लिश्ड इन 1941. एंड रिमेंबर ऑल्सो उन्होंने एक और प्ले भी लिखा था मदर नाम से. ठीक है, बट दीज टू प्लेज आर डिफरेंट. मादर प्ले उन्होंने जो लिखा था दैट इज एन एडाप्टेशन ऑफ मैक्सिम गोर्कीज नॉवेल द मादर. द फेमस रशियन राइटर, आपने नाम सुना होगा, बड़ा ही फेमस नॉवेल है. सो मैक्सिम गोर्कीज नॉवेल मादर, ये जो नॉवेल था उनका, इनका एक ड्रामा एडाप्टेशन लिखा था और प्ले का भी नाम ब्रेक्ट ने दिया था मादर. ठीक है, बट दिस इज नॉट सो फेमस. बट आप कंफ्यूज मत होना, मदर करेज एंड हर चिल्ड्रन ये अलग सा प्ले है एंड मदर इज अ डिफरेंट प्ले. ओके, सो मदर करेज एंड हर चिल्ड्रन पब्लिश्ड इन 1941. अ हीरो ऑफ बाल, हीरो बाल प्ले का जो हीरो था उसका नाम भी बाल ही था. ठीक है, ही इज नॉट एग्जैक्टली हीरो, ही इज अ एंटी हीरो एंड ही इज अ ड्रंकन पोएट. ठीक है, तो हीरो का नाम से ही प्ले का नाम है बाल. ओके, सो मदर करेज एंड हर चिल्ड्रन पब्लिश्ड इन 1941. तो ये प्ले का जो स्ट्रक्चर है दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग कि 12 सीन्स है, कोई एक्ट डिविजन नहीं है प्ले के अंदर, 12 सीन्स है
एंड मेन सेटिंग है स्विट्जरलैंड ड्यूरिंग 30 ईयर्स वॉर। देखो एक हिस्टोरिकल प्ले है, प्योरली हिस्टोरिकल सेटिंग है स्विट्जरलैंड ड्यूरिंग 30 ईयर्स वॉर। तो ये मदर करेज जो है इसका रियल नाम याद रखना, आपका एग्जाम में आ सकता है। उनका असली नाम था एना फॉर्लिंग। एना फॉर्लिंग इज द नेम ऑफ द पर्सन जिसको हम मदर करेज के नाम से जानते हैं। शी इज द मदर करेज हु सेल्स फूड ऑन ए कार्ट विथ हर 3 चिल्ड्रेन। सेल्स फूड ऑन ए कार्ट मीन्स कि स्टेशन में जो होता है कि छोटे छोटे गाड़ी में खाना लेकर के जो घूमते रहते हैं पूरे के पूरे स्टेशन, तो उस टाइप का जॉब था मदर करेज का। एंड वो उस पर्टिकुलर जो ट्रे वाला जो छोटे छोटे गाड़ी है उसके ऊपर तो फूड तो है ही, उसके साथ उन्होंने अपने 3 बच्चे को भी रख लिया एंड ट्रॉली टाइप का सिस्टम उसको वो ले जा रहे हैं पूरे के पूरे स्टेशन में। सो दैट वॉज द जॉब की उसको ही हम कार्ट कहते हैं। सो सेल्स फूड ऑन ए कार्ट विथ हर 3 चिल्ड्रेन। 12 सीन में डिविजन है और कई सारे कैरेक्टर्स हैं। तो द सर्जेंट इज द नेम ऑफ ए कैरेक्टर। सर्जेंट के साथ मीटिंग हो रहा है मदर करेज का एंड द सर्जेंट नेगोशिएट्स विथ एना फॉर्लिंग फॉर हिज सन एलिफ टू जॉइन वॉर। एक सर्जेंट उनके पास आ रहे हैं एंड उसके मम्मी को राजी करा रहे हैं कि उसके सन वॉर में ज्वाइन हो जाए। वॉर मीन्स विच वॉर? दिस 30 ईयर्स वॉर। ठीक है, हेलो सुमन, गुड मॉर्निंग, वेलकम। तो इस 30 ईयर्स वॉर में वो ज्वाइन हो जाए इसी के लिए सर्जेंट रिक्वेस्ट कर रहे हैं एना को। एंड फाइनली एलिफ ज्वाइंस वॉर एंड एलिफ इज प्रेज्ड बाय द जनरल फॉर किलिंग पीजेंट्स। वो इस तरीके से पीजेंट को मार रहे थे बहुत ही मतलब स्किलफुली। सो उनको प्रेज किया गया एलिफ को कि यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। नाउ हर अनदर सन स्विस चीज। उसका नाम था स्विस चीज। ठीक है, बड़ा क्यूट नाम है, टेस्टी टेस्टी नेम है। सो हर अनदर सन स्विस चीज ऑल्सो ज्वाइंस मिलिटरी एंड स्किल। सो इट इज टॉकिंग अबाउट द पैथेटिक कंडीशन ऑफ वॉर। ठीक है, एंड मदर करेज उसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इतने सन्स की डेथ के बाद भी वो कितने प्राउडली अपने जिंदगी जी रहे हैं एंड उसके अंदर जो बोल्डनेस है दैट इज वाई शी इज नोन एज मदर करेज। हाँ सुमन, आज लेट हो गया, ठीक है, आप रिकॉर्डिंग देख लेना। सो एना हेल्प्स टू बैंडेज द वाउंडेड सोल्जर्स एंड इनके लिए उनके पास जितने भी कपड़े थे वो खत्म हो गए। इतना ज्यादा कपड़ा उनके पास था कि वो खत्म हो गया। मतलब दिस इज अ वेरी पैथेटिक सीन कि इतने सारे वाउंडेड सोल्जर्स आ रहे हैं कि उसको बैंडेज करने का जो कपड़ा है वो ही कम पड़ जा रहे हैं। सो दैट इज द रिजल्ट ऑफ वॉर। एंड फाइनली शी सिंग्स अ लुलेबाई फॉर हर डेड डॉटर कैटरीन। उनके दोनों सन एंड वन डॉटर थे तो दोनों सन ही तो वॉर में चला गया बट एक डॉटर था बट डॉटर इज ऑल्सो फाइनली किल्ड ड्यू टू वॉर एंड वो एक लालेबाई गा रहे हैं फॉर हर डेड डॉटर कैटरीन। तो कई सारे सॉन्ग्स के नाम है प्ले में। ठीक है, बहुत मतलब एक एक सीन में एक एक अलग अलग टाइप का सॉन्ग दिया हुआ है। सो दिस इज हाउ द प्ले इज कॉन्स्ट्रक्टेड। सुमन, ये प्ले का जो नाम है दैट इज मदर करेज एंड हर चिल्ड्रेन। मदर करेज एंड हर चिल्ड्रेन जो मैं अभी बात कर रही हूँ, पब्लिश इन 1941। सो ये प्ले हो गया। मूविंग ऑन टू नेक्स्ट वर्क। नेक्स्ट वर्क है द गुड पर्सन ऑफ सिड्स वन। द गुड पर्सन ऑफ सिड्स वन पब्लिश इन 1943। तो इसके अंदर क्या है गुड पर्सन ऑफ सिड्स वन? सो इट इज अ बेसिकली चाइनीज कैरेक्टर। ठीक है, सेट इन चाइना बिटवीन 2 वर्ल्ड वॉर एंड ये जो मतलब बेसिक इन्फ्लुएंस था दैट इज ऑल्सो इन्फ्लुएंस्ड बाई अ चाइनीज पैराबल सेट। फेमस चाइनीज पैराबल से ये स्टोरी लिया गया है एंड दिस इज इंपॉर्टेंट कि ब्रेट ने ये प्ले अकेला नहीं लिखा था, रिटन इन कोलाबोरेशन विथ 2 अदर पर्सन मार्गरेट स्टेफिन एंड रूथ बर्लू। मार्गरेट स्टेफिन एंड रूथ बर्लू के साथ कोलाबोरेट करके उन्होंने लिखा था। ठीक है, सो क्या देखो बहुत ही मतलब अच्छी चिल्ड्रन स्टोरी टाइप का प्लॉट है। ओंग इज अ वाटर सेलर, चाइनीज है तो नेम भी ऐसा ही होगा। सो ओंग इज अ वाटर सेलर हु फाइंड्स अ ग्रुप ऑफ गॉड्स अराइविंग देयर टू फाइंड शेल्टर। तो किस टाइप का सिचुएशन है कि एक वाटर सेलर वो जगह जगह में वाटर मतलब सप्लाई देता है तो उनको एक दिन देखने को मिला कि अ ग्रुप ऑफ गॉड्स दे आर अराइविंग इन अ पर्टिकुलर प्लेस। तो वो अपने जगह छोड़ करके वो धरती पर आ रहे हैं टू फाइंड शेल्टर। गुड पर्सन ऑफ सिड्स वन आई हैव रेड। ओके, सो यस, और इसके बाद आए थे कि मतलब क्यों वो छोड़ करके आ रहे थे वो ग्रुप ऑफ गॉड्स, बिकॉज एवरीवेयर दे आर इज ग्रीड एंड करप्शन सो दे आर टायर्ड।
मतलब पूरे के पूरे वर्ल्ड में, हाँ कैरेक्टर का नेम थोड़ा सा अलग है बिकॉज इट इज चाइनीज नेम, ठीक है। तो अब तक हमने जर्मन नेम्स की बात की, बट यहाँ पर सेटिंग है चाइना, तो चाइनीज नेम तो ऑब्वियसली खतरनाक होगा ही, ठीक है। सो एवरीवेयर देयर इज ग्रीड एंड करप्शन, सो दे आर टायर्ड। मतलब ये गॉड्स की बात कर रहे हैं कि वो क्यों शेल्टर ढूंढने में यहाँ पर आ गया, क्योंकि उन्होंने वो देख रहा है कि उनके बनाया हुआ जो धरती है दैट इज प्योरली करप्टेड, एक भी जगह में ह्यूमैनिटी का कोई निशान नहीं है। देखो सेटिंग मैंने बताया टू वर्ल्ड वॉर के बीच में, सो इट इज अ स्टेट ऑफ अटर फ्रस्ट्रेशन एंड डिसिल्यूशनमेंट। तो ये गॉड्स इसीलिए बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड है क्योंकि जो भी वर्ल्ड उन्होंने क्रिएट किया दैट इज परफेक्टली हारमोनियस था, मतलब हारमोनियस था पहले बट अब नहीं है, अब उसके अंदर जेलसी करप्शन इतने सारे हैं कि बेसिक ह्यूमन वैल्यूज धीरे धीरे कम हो रहा है, दैट इज व्हाई दे आर वेरी टायर्ड। एंड वो यस अ गुड ओमेन शेंते, एब्सोल्युटली राइट। सो ओनली अ यंग प्रोस्टिट्यूट शेंते गिव्स देम शेल्टर, वो एक प्रोस्टिट्यूट है बट शेंते इज द ओनली पर्सन जो गॉड्स ने देखा कि यही सही पर्सन है, एकमात्र इसके अंदर ही कोई ना कोई वर्च्यू है। Now the gods give her some money and she opens a tobacco shop and उनको responsibility दिया गया कि अगर ये tobacco shop वो बहुत अच्छे से चला सकता है then gods will believe कि चलो humanity है दुनिया में and वो फिर से एक बार blessings देगा सबको and it will be corruption free। तो वो कोशिश करेगा, मतलब उसके जो बिलीफ डिस्ट्रॉय हो चुका था कि दुनिया में कोई भी पर्सन अच्छा नहीं है, ये बिलीफ को तोड़ने के लिए उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया किसके ऊपर, दिस यंग वुमन के ऊपर, शेंते, कि अगर आप ये शॉप चला सकते हो बहुत अच्छे से देन यू कैन डू दैट। बट फाइनली क्या हो रहा है कि उसका श्वेता, ऐसा ही शायद स्पेलिंग था, स्वीता नाम का एक और कैरेक्टर आ रहे हैं एंड फाइनली दिस यंग प्रोस्टिट्यूट इज अनेबल टू मीट द एक्सपेक्टेशंस, वो फुलफिल नहीं कर पा रहे थे। यस शेंते श्वेता, हाँ तो श्वेता, आई थिंक मैंने स्पेलिंग सही लिखा है, तो श्वेता इज द नेम ऑफ अनदर कैरेक्टर, अच्छा एज शायद नहीं होगा, ऐसा स्पेलिंग है श्वेता। सो श्वेता इज द नेम ऑफ अ कैरेक्टर जो कि आ रहे हैं एंड जिसके साथ रहते हुए क्या हो रहा है, ये टोबा को शॉप तो उसका एक बहुत बड़ा बिजनेस मार्केट बन जा रहे हैं बट ही सॉरी शी फेल्स टू मीट आउट द एक्सपेक्टेशंस, जो एक्सपेक्टेशंस था वो मीट नहीं कर पा रहे, शी फॉल्स इन लव विथ अ कैरेक्टर एंड इट इज इट बिकम्स डिजास्ट्रस। तो फाइनली जो गॉड्स का एक्सपेक्टेशन था वो फुलफिल नहीं हो रहे। सो दिस इज अबाउट दिस प्ले गुड पर्सन ऑफ सीजन। तो आप ये याद रखना कि यहाँ तक हमने जितने भी प्लेस की बात की, इधर शिकागो में सेटिंग है, इधर जर्मनी में सेटिंग है, बट दिस इज अ प्ले विच इज सेट इन चाइना। लास्ट प्ले की हम बात कर लेते हैं, लाइफ ऑफ गैलीलियो, पब्लिश्ड इन 1943, और एक ब्रेक का प्ले था द कॉकेसियन चौक सर्कल, तो दिस आर नॉट सो इम्पॉर्टेंट, ठीक है, बट आप नाम याद रख सकते हो कॉकेसियन चौक सर्कल एंड आई थिंक आपने नाम सुना भी है। ओके सो ये उनके एक और प्ले है बट दिस इज द लास्ट प्ले ऑफ टुडेज क्लास, लाइफ ऑफ गैलीलियो पब्लिश्ड इन 1943, लाइफ ऑफ गैलीलियो। तो इस प्ले के अंदर क्या है, इट क्रिटिसाइजेस साइंटिफिक बिलीफ एंड डॉगमेटिज्म, प्योरली गैलीलियो के ऊपर बेस्ड है एंड गैलीलियो के बारे में जो चीज हम जानते हैं उनके साथ और एक फैंटेसी मिला करके बर्ट और ब्रेक ने ये प्ले लिखा। So Galileo is a scientist who has a shortage of money. Bertolt Brecht is portraying that Galileo is a very ordinary man, but he is a very intelligent scientist. लेकिन उनके पास पैसा नहीं है, ठीक है? तो पैसा नहीं है, वो पैसे कमाने की कोशिश कर रहे हैं and he comes to know from one of his student. एक student ने उनको बताया, क्या बताया? About telescope. टेलीस्कोप के बारे में उन्होंने बताया एंड गैलीलियो इज अ वेरी इंटेलिजेंट मैन, सो उन्होंने इस आइडिया को मॉडिफाई करके प्रेजेंट्स इट एज हिज ओन क्रिएशन, उन्होंने ये आइडिया को लेकर के एक बहुत अच्छे से, ये लास्ट वन इम्पोर्टेंट है क्या, हाँ लाइफ ऑफ गैलीलियो इज द लास्ट प्ले ऑफ टूडेज क्लास एंड इट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट। और भी कई सारे प्लेस है ब्रेक्ट का बट मैं जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है वही बता रही हूँ। So these are some of the important places. And Caucasian Chalk Circle, आप पढ़ सकते हो, it is also based on a Chinese theme. So yes, one of his students about telescope. Telescope के बारे में उन्होंने सुना, but उन्होंने modify किया and presents it as his own creation. Now he supports Copernicus's theory. ये तो history के अंदर ही है, आप सभी जानते हो। So Galileo ने ये बनाया and जहाँ पर Brecht ने fictional चीजें डाला, that is his daughter.
Galileo's daughter is engaged to a wealthy young man, but the engagement is broken. So Galileo is very successful as a scientist, लेकिन उनका जो पर्सनल लाइफ था वो बड़ा ही डिस्टर्ब था, बिकॉज हिज डॉटर्स एंगेजमेंट इज ब्रोकन, ही इज चीट सॉरी शी इज चीटेड बाय दैट वेल्दी यंग मैन. एंड फाइनली एज एन ओल्ड मैन गैलीलियो नाउ लिव्स विद अ प्रिस्ट मॉनिटरिंग हिज एक्टिविटीज. वो एक प्रिस्ट के घर में रह रहा है जो कॉन्स्टेंटली उनको मॉनिटर कर रहा है. सो दिस इज वेरी पेनफुल फॉर गैलीलियो. एंड उसके बाद है कि उसके पास एक स्टूडेंट आते हैं, गैलीलियो उनको एक बुक देता है, तो गैलीलियो का लाइफ बड़ा अकेला जाता है एट द एंड. So this is how Brecht combines history, truthfulness and fantasy together in this play. Okay. So this is all about Bertolt Brecht in today's class. So आज का क्लास हम यही खत्म करते हैं. तो आज तो संडे है, आज एक ही क्लास है. हम डायरेक्टली मिलेंगे कल सुबह 7:30 बजे. तो क्या टॉपिक रहेगा मैं आपको बता दूंगी ग्रुप में कल सुबह 7:30 बजे. कल फिर हमारी दो क्लासेस होगी, सुबह 7:30 बजे एंड शाम को 7:30 बजे. आज तो और कोई क्लास नहीं है. सो यस, दैट इज द एंड ऑफ बर्टोल्ड ब्रेक्ट्स क्लास. दिस इज द लिंक ऑफ माय टेलीग्राम चैनल, मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है. प्लीज ज्वाइन टू गेट नोटिफिकेशंस ऑफ ऑल इंपॉर्टेंट क्लासेस. एंड जो भी स्टूडेंट्स वीडियो को देख रहे हो, प्लीज आप वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, ताकि और भी नए नए लर्नर्स जुड़ सके. And please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel. So these are the timings of the classes. Monday to Friday 2 classes and Saturday, Sunday 1 class. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notifications. Yes, Pratibha, good morning. ओके सुमन, जिस क्लास का मतलब जैसा टॉपिक रहता है वैसा ही, ठीक है. ओके, सो ड्यूरेशन वैरी करता है. चलो ठीक है. सो थैंक यू ऑल, हैव अ नाइस डे, बाय बाय, सी यू ऑल टुमारो एट 7:30 AM. टुमारो मॉर्निंग टॉपिक, आई थिंक पेपर 1 का कुछ टॉपिक रहेगा, तो मैं बता दूंगी ग्रुप में, ठीक है. मैंने एक्चुअली डिसाइड नहीं किया है अभी, तो मैं बता दूंगी कि टुमारो मॉर्निंग में शायद पेपर 1 होगी और बाद में इवनिंग टाइम में पेपर 2 की कोई क्लास होगी. सो आई विल गिव द लिंक इन द टेलीग्राम चैनल. ओके चलो, बाय, हैव अ नाइस डे, सी यू ऑल टुमारो एट 7:30 AM.